खांसी से परेशान हैं, खांसी ठीक ही नहीं हो रही है, तो एक बार ये घरेलू उपाय ज़रूर यूज़ करके देखें। बहुत ही पुराना दादी-नानी के ज़माने का ये घरेलू नुस्खा है, इससे आपको ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। इसके लिए ले लेनी है आपको 4 लौंग और 2 हरी इलायची। लौंग जो है फूल वाली लेनी है, टूटी हुई लौंग नहीं लेनी है। लौंग और इलायची को जला लेना है, इनका कोयला बना लेना है। जब आप इनको मैश करें तो बिल्कुल राख बन जाए, ऐसा आपको इन्हें जलाना है। सभी को मैंने एक कटोरी में निकाल लिया है। जलाने के बाद जब ये ठंडे हो जाएंगे तब आप इनको इस तरह से चम्मच से मसलते हुए पाउडर बना लेंगे इनका। 1 से 2 बूंद डाल देंगे इसमें अदरक के जूस की और साथ में डाल देंगे कुछ बूंदें शहद की और मिक्स कर लेंगे। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो अदरक का जूस स्किप कर सकते हैं क्योंकि टेस्ट पसंद नहीं आता है बच्चों को अदरक का। तो बस ये तैयार हो गया घरेलू नुस्खा। आप इसे तुरंत बनाकर तुरंत कंज्यूम करेंगे, बनाकर नहीं रखेंगे पहले से।